आसमन सब ते उचा। एक बार सारे कह दियो जी, प्रभ का सिमरन सब ते उचा। एक बार फिर कह दियो, प्रभ का सिमरन सब ते उचा। इत्थे तक कि प्रभु दा सिमरन प्रभु तो भी उचा है। सब दे विच प्रभु आप भी आ गए, सब दे विच रब आप भी आ गया, सब ते उचा। सच कहो, नाम जपण वाले नूं भी नहीं पता हुंदा कि जिदा ओ नाम जप रहा है ओ उदे पिछे काम करदा हुंदा है। आखो सतना सच, उदे पिछे काम करदा हुंदा। नाम जपण वाले नूं भी नहीं पता हुंदा कि ओ रब मेरे पिछे खड़ा है। आपां कई वारी कहिंदे घबरा ना, तेरे पिछे मैं खड़ा, मतलब एक सपोर्ट हुंदी है, मैं तेरे पिछे खड़ा, इहदा मतलब मैं तेरा मददगार खड़ा। नाम जपण वाले दे पिछे भी ओ वाहिगुरु मददगार बन के खड़ा रहिंदा है। ओ गल वक्री है कि नाम जपण वाले नूं भी नहीं पता लगदा कि वो रब बोलदा है। कोई जपण वाला होवे जी, और कोई शौक दे नाल जपण वाला होवे, बंदश दे विच, बोझ दे विच, धक्के दे नाल सात संगत बंदगी सिरे तक नहीं पहुंचती है। कोई चीज की लोड़ पै गई, उदे वास्ते बंदगी कर रहे हैं, वह पदार्थवादी सात संगत सोच है। कोई हर्ज नहीं है, विच भी कोई हर्ज नहीं है कि किसी चीज की लोड़ है तो आप नाम जप रहे हैं। पर एक गल दसो, कदों बंदे नूं सात संगत लोड़ा मुकदियां ने? कदों किसी बंदे दी लोड़ा मुकदियां ने? लोड़ा तो तुरियां रहिंदियां ने, मंगा तो तुरियां रहिंदियां ने। फिर तो यह होया कि सारी जिंदगी आपां स्वार्थ की भगती करते रहांगे। इहदा मतलब यह होया कि सारी जिंदगी की स्वार्थ की भगती करते रहांगे, परमार्थ की भगती साढ़े कोल होएगी नहीं। फिर जदों लोड़ पूरी हो गई, हुण चुक के अपनी भगती नूं स्वार्थ तों परमार्थ वल लै गया। जदों भगती परमेश्वर वास्ते होवे, जदों भगती वाहिगुरू वास्ते होवे, हर थां ते वाहिगुरू तेरे लई खड़ा है। आखो सतनाम। जे कल दा दीवान तुसीं सुणिया है, जलंधर समागम, उहदे विच नाम ते नाम जपण वाले दी महिमा होई है। ये बिद सुन के जाट रो उठ भगती लग। धन गुरु अर्जन देव महाराज सच्चे पातशाह ने पंज भगतां दी इहदे विच वार्ता दसी है, पंज भगतां दा जिक्र कीता। बेस रखिया भगत धन्ना जी नूं, अखीरली लाइना ने बेस रखिया धन्ना जी नूं। धन्ना जी नूं मुखातब होके चार भगतां नूं सात संगत होंद विच इस शब्द दे विच लियांदा। हुण धन गुरु अर्जन देव महाराज कहिंदे, कहिंदे ए बिद सुन के जाट लो,
ਜਿਹੜਾ ਜਾਟੜੂ ਭਗਤ ਧੰਨਾ ਜੀ ਲਈ ਇਹ ਵਿਦ ਸੁਣ ਕੇ ਜਾਟੜੋ ਉੱਠ ਭਗਤੀ ਲੱਗ ਮਿਲੇ ਪ੍ਰਤੱਖ ਗੁਸਾਈਆਂ ਧੰਨਾ ਉੜਪਗ। ਕਿਹੜੀ ਵਿਦ ਸੁਣ ਕੇ ਜੀ, ਕਿਹੜੀ ਵਿਦ ਸੁਣ ਕੇ ਚਾਓ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ? ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਇੱਕ ਥਾਂ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੁਣ ਸਾਖੀ ਮਨ ਜਪ ਪਿਆਰ। ਜਦੋਂ ਰੰਗਿਆਂ ਦੀ ਸਾਖੀ ਸੁਣੇ ਅੰਦਰ ਪਿਆਰ ਪੈਦਾ ਹੋਵੇ, ਅੰਦਰ ਚਾਓ ਪੈਦਾ ਹੋਵੇ। ਪੱਥਰ ਤੋਂ ਪ੍ਰਗਟ ਤਾਂ ਕਰ ਲਿਆ, ਸਾਡੀ ਸੋਚ ਧੰਨਾ ਜੀ ਲਈ ਉੱਥੇ ਸਟਿਲ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਜੀ, ਖੜੀ ਹੋ ਗਈ ਕਿ ਪੱਥਰ ਤੋਂ ਹੀ ਬਸ ਹੁਣ ਕੰਮ ਲੈਂਦੇ ਰਹੇ ਨਾ, ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ। ਭਗਤ ਧੰਨਾ ਜੀ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਪੱਥਰ ਤੋਂ ਪ੍ਰਗਟ ਕੀਤਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ, ਇੱਕ ਭਾਵਨਾ ਤੋਂ ਪ੍ਰਗਟ ਕੀਤਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਗੋਸਾਈ ਪ੍ਰਤੱਖ ਹੋਏ, ਜਦੋਂ ਪ੍ਰਤੱਖ ਹੋਏ ਨਾ, ਉਦੋਂ ਭਗਤ ਜੀ ਨੂੰ ਗੋਸਾਈ ਨੇ ਰੱਬ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਠੀਕ ਹੈ ਧੰਨਿਆ, ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਹੱਠ ਯੋਗ ਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰ ਲਿਆ। ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਿਓ, ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਹੱਠ ਯੋਗ ਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰ ਲਿਆ। ਹੱਠ ਯੋਗ ਹੀ ਸੀ ਨਾ ਜੀ, ਜੇ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਖਾਏਗਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਖਾਵਾਂਗਾ, ਨਹੀਂ ਦਰਸ਼ਨ ਦੇਗਾ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਮਰ ਜਾਵਾਂਗਾ, ਹੱਠ ਯੋਗ ਹੈ। ਇਹ ਗੁਰਮਤਿ ਚ ਪ੍ਰਮਾਣ ਨਹੀਂ ਜੀ। ਕਹਿੰਦੇ ਠੀਕ ਹੈ ਤੂੰ ਹੱਠ ਯੋਗ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰ ਲਿਆ, ਪਰ ਧੰਨਿਆ ਸੱਚ ਜੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰੀ ਖੁਸ਼ੀ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੇਮ ਭਗਤ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ, ਪ੍ਰੇਮ ਭਗਤ ਕਰਦਾ। ਮੇਰੀ ਖੁਸ਼ੀ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਜਪ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਧੰਨਾ ਜੀ ਸੁਣ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਮਾਲਕਾ ਫਿਰ ਜਿਹਦੇ 'ਤੇ ਤੇਰੀ ਖੁਸ਼ੀ ਮੈਂ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰਾਂਗਾ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੱਠ ਯੋਗ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗਾ। ਜਿਹਦੇ 'ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਖੁਸ਼ੀ ਮੈਂ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰਾਂਗਾ। ਬੜੇ ਪ੍ਰਸੰਨ ਹੋਏ ਬਿਠਲ ਠਾਕੁਰ, ਬਹੁਤ ਪ੍ਰਸੰਨ ਹੋਏ। ਹੁਣ ਉਹ ਠਾਕੁਰ ਨੇ ਇੱਕ ਵਿਉਂਤ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਧੰਨੇ ਜੱਟ ਨੂੰ, ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਿਓ, ਇੱਥੇ ਸੁਣੋ, ਧੰਨੇ ਜੱਟ ਨੂੰ ਭਗਤ ਧੰਨਾ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ, ਉਹ ਇੱਕ ਜੁਗਤ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ। ਭਗਤ ਧੰਨਾ ਜੀ ਪਹਿਲੇ ਧੰਨਾ ਜੱਟ, ਖਾਲੀ ਧੰਨਾ ਜੱਟ, ਕੋਈ ਭਗਤ ਨਹੀਂ। ਇੱਕ ਆਮ ਬੰਦੇ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਹੋਣ ਲੱਗੀ ਹੈ ਹੁਣ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਭਗਤ ਬਣਨ ਦੀ, ਧੰਨਾ ਜੱਟ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਹੋਣ ਲੱਗੀ ਹੈ। ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ? ਭਗਤ ਧੰਨਾ ਦੀ। ਅਤੇ ਕਿਵੇਂ ਤਿਆਰੀ ਕਰਵਾਈ ਜੀ ਰੱਬ ਨੇ, ਪਤਾ ਕਿਵੇਂ ਤਿਆਰੀ ਕਰਾਈ? ਰੱਬ ਨੇ ਇੱਕ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਮਿਲਾ ਦਿੱਤਾ, ਇੱਕ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਮਿਲਾ ਦਿੱਤਾ। ਆਪ ਭਗਤ ਧੰਨਾ ਜੀ ਨੇ ਆਪਣੀ ਬਾਣੀ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਜੀ, ਇਹ ਗਵਾਹੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਧੰਨਾ ਧੰਨ ਪਾਇਆ ਧਰਨੀ ਧਰ, ਮਿਲ ਜਨ ਸੰਤ ਸਮਾਨਿਆ। ਕਹਿੰਦੇ ਮਿਲ ਜਨ ਸੰਤ, ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਨੂੰ ਜੋ ਕੁਝ ਮਿਲਿਆ ਇੱਕ ਸੰਤ ਦੀ ਸੰਗਤ ਕਰਕੇ। ਹੁਣ ਇਹ ਰੱਬ ਨੇ ਇੱਕ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ, ਰੱਬ ਨੇ ਇੱਕ ਵਿਉਂਤ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ। ਕਿਸ ਵਾਸਤੇ ਵਿਉਂਤ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਜੀ? ਕਿ ਇੱਕ ਸਿੱਧੇ ਸਾਧੇ ਜੱਟ ਨੂੰ ਭਗਤ ਬਣਾਉਣਾ। ਹੁਣ ਉਹ ਸੰਤ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ? ਸੰਤ ਬਹਿ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਇਹਦੀ ਗਵਾਹੀ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ, ਸੰਤ ਬਹਿ ਗਿਆ ਭਗਤ ਧੰਨਾ ਜੀ ਕੋਲ। ਕਹਿੰਦੇ ਧੰਨਿਆ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਾਮਦੇਵ ਜੀ ਬਾਰੇ? ਧੰਨਾ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ। ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਬਾਬਾ ਕਬੀਰ ਜੀ ਬਾਰੇ? ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ। ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਰਵਿਦਾਸ ਜੀ ਬਾਰੇ? ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ। ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸੈਣ ਜੀ ਬਾਰੇ? ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ। ਭਗਤ ਧੰਨਾ ਜੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਕੌਣ ਨੇ ਇਹ ਬਾਈ? ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਭਗਤੀ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰਗਟ ਕੀਤਾ, ਭਗਤੀ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰਗਟ ਕੀਤਾ, ਭਗਤੀ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਥੱਲੇ ਲਾਇਆ, ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰਵਾਇਆ। ਭਗਤ ਧੰਨਾ ਜੀ ਹੈਰਾਨ, ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿੱਦਾਂ, ਦੱਸ ਮੈਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ? ਫਿਰ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਆਰੰਭ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸ਼ਬਦ, ਉਹ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ? ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜ਼ਿਕਰ ਸੁਣਾਇਆ ਜੀ ਨਾਮਦੇਵ ਜੀ, ਗੋਬਿੰਦ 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 ਸੰਗ ਨਾਮ ਦਿਓ ਮਨ ਲੀਨਾ।
आड़ दाम को छीपरो होयो लखीना। कहते अद्धी कौड़ी का वह छीपरा हिंगरी जात सी, कहते अद्धी कौड़ी की कीमत रखण वाला वह छीपर। कहते जदों नाम जपन लगा बंदगी करन लगा कहते होयो लखीना, लखां दा बन गया जी, लखां दी कीमत बन गई, जगत दे प्रगट हो गए। फिर सारिया साखियां लाइया गई, सुनाइया गई धन्ना जी नूं कि नामदेव जी ने इदां, नामदेव जी ने इदां, नामदेव जी ने इदां, नाम ते इदां रब बोलिया, इदां रब बोलिया, मूई हुई गऊ जवाई रब ने नामदेव जी वास्ते। आ पूरा शब्द है जी, बिना प्रमाणा तो मैं गल नहीं करांगा, तुसीं पूरा शब्द पढ़े। सुल्तान पूछा सुन बे नामा, बन के लियांदा नामदेव नूं ते सुट दिता जी अपना सुल्तान दे अगे। हथ बेड़िया नाल बन्ने ने, पैर बेड़िया नाल बन्ने ने, ते सुल्तान पुछदा बड़े कठोर शब्दां दे विच पुछदा, कहिंदे सुल्तान पूछा सुन बे नामा, ये अपनी बाणी है सतसंग जी भगत नामदेव जी धन गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी दर्ज। बहुत लंबा शब्द है, मैं खाली दृष्टांत मात्र तुहानूं सुणावांगा। सुल्तान पूछा सुन बे नामा, देखो राम तुम्हारे काम, मैं तेरे राम दे काम वेखना चाहना। नामा सुल्ताने बादला, बनता जी बन के सुट दिता सुल्तान दे के। नामा सुल्ताने बादला, देखो तेरा हर बीठला, कहिंदे दिखा तू बीठल बीठल करदा है, तू राम राम करदा है, और दिखा मैनू, मैं सुनया राम तेरे काम करता, मैं सुनया वो बीठल तेरे लिए बोड़दा, मैं सुनया। कहिंदे हुण मैं दिखा, और प्रतख करके दिखा की कीता, एक गऊ लियांदी ते उन्हूं बिस्मिल कर दिता जी, को के मार दिता, मारता वह तड़फदी रही तड़फदी रही, तड़फ तड़फ के उन्हें प्राण देते गऊ। कहिंदे हुण ये गऊ नूं जिंदी करके दिखा, चल जिंदी कर, बिस्मल गऊ दिओ जवाए। ये हुण सुल्तान कह रहे हैं, धन गुरु ग्रंथ साहिब महाराज की बाणी है, कहिंदे बिस्मल गऊ दिओ जवाए, नादर गर्दन मारो ठाए। कहिंदा नहीं तो तेरी गर्दन उड़ा दांगा, चल इहनूं जिंदी कर, बुला अपने राम बिठल नूं, बुला और इहनूं जींदा करा, जे जींदा नहीं करा सकिया तेरी गर्दन उड़ा दांगा, नादर गर्दन नहीं तो तेरी गर्दन, नादर गर्दन मारो ठाए। हुण नामदेव हस पए, भगतां नूं सतसंग मौत मूत दा कोई डर नहीं, वो जिहड़ा जिन्हें अपना आपा ही देता रब नूं, उहनूं प्राण दा ते जान दा की सतसंग। हस के कहण लगे कहिंदे बादशाह ऐसी क्यों हुई, बादशाह ऐसी क्यों हुई, कहिंदे इह किद्दां हो सकदा, बिस्मल किया ना जीवै कोई, बादशाह ऐसी क्यों होए, बिस्मल किया ना जीवै कोई। कहिंदे हुण बिस्मल तू कीती किवें मरिया, जी किवें जिंदा हो जाएगा, कहिंदा मैनूं नहीं पता, जिंदा कर, नहीं तो अपना धर्म छड के इस्लाम धर्म कबूल कर, राम छड ते अल्लाह बोल, आको सतनाम, या इनू जींदी करा, या राम छड के अल्लाह बोल, ते या मरन लई तैयार हो जा, गर्दन कटवाण लई तैयार हो जा। नामदेव जी हस पए, कहिंदे तू गर्दन ही वड दे, आको सतनाम, तू एक काम कर गर्दन ही वड दे। वो कहिंदे दो शर्तां तेरे अगे मैं रखी हैं, या इनू जींदा ते या राम छड के तू अल्लाह बोल। हुण सात संगत दौड़दी आ गई उहदी माता, नामदेव जी की माता। जदों नामदेव की माता पहुंचे, बादशाह अगे बेनती करन लगे, कहिंदे बादशाह मैं समझानी है, मैं समझानी है, इहनूं इह तुहाडी गल नहीं मेरी गल मन्ने। कहिंदे नामदेव छड तू राम नाम कहना, तू कहना है
राम खुदा इक्को ही है, वो परमेश्वर का नाम ही खुदा है, वह परमेश्वर का नाम ही राम है। ते तेनू अज खुदा बोलन च की हर्ज, किन्नी वारी तेरे मूँह खुदा खुदा निकलता, किन्ने शब्द ने धन गुरु ग्रंथ साहब महाराज के नामदेव जी के जिदे रब न खुदा करके उन्होंने संबोधन किया। कहते तू किन्नी वारी उस राम को खुदा किया ते अज तेन कहू की है। कहते रुदन करे नामे की माए, ध्यान सुनियो, रुदन करे नामे की, रुदन मतलब बेनती तरले पाउंदी पी है, रुदन करे नामे की माए छोड़ राम की ना भजै खुदा है, छोड़ राम की ना भजै खुदा। कहते छड़ राम नू तू भज हुण खुदा भज लै, जान बचा ले, जान बचा ले। नामदेव जी कहण लगे कहिंदे बादशाह बड़ी वारी मैं ओ राम नू मैं अल्लाह कह के संबोधन किया, पर जे तू धक्के दे नाल मेरे को कहेगा अल्लाह कह, गर्दन तां कटवा लांगा, धक्के नाल अल्लाह नहीं बोलूंगा, अल्लाह नहीं बोलूंगा धक्के नाल। किन्नी वारी मैं ओ खुदा नू ओ रब नू मैं अल्लाह दे नाल संबोधन करके मैं अपनी रसना मुबारक कीती है, अल्लाह कह के मैं अपनी रसना पवित्र कीती है, अल्लाह एडा प्यारा नाम है। जे तू कवे धक्के नाल मेरे मेरे मूँह अल्लाह कढ़ा देगा, कहते गर्दन ही वढ़ दे, मां रुदन करती पी है, कहते तू छड़ राम नू तू अल्लाह कह, तेनू की तू कहना एको ही है। फिर कह दे कहते ना माई ना, अज तो फिर हुण एक जिद की गल हो, जो बहुत बोलिया अपना वास्ता दिता मां ने, ओ तू छड़ तू छड़ तेनू मेरा वास्ता। फिर अगे महाराज कहिंदे ने कहिंदे नामदेव कहिंदे ना हो तेरा पुंगड़ा ना तू मेरी माए है, अगो सत नाम। कहिंदे जे इहो जी जिद करनी है मां फिर लै मैं बयान देना ही, तू मेरी मां ही नहीं है, ना मैं तेरा पुत्र है ना तू मेरी मां है, ना मैं तेरा पुत्र ना तू मेरी मां। कहिंदे भाई मैं धक्के दे नाल नहीं, प्रेम दे नाल जिन्नी वारी मर्जी मैं कह लवां, जिन्नी वारी मर्जी, पर धक्के दे नाल नहीं। हुण कीता की सी जी, हाथ दे विच बेड़ी है पैर दे विच बेड़ी है। नामदेव कहिंदे तू हुण अपना काम कर बादशाह, तू अपना काम कर, मैं अपना काम करन लगा। आखो सतनाम। भगत धन्ना जी नू जदों दर्शन होए ना, ते धन्ना जी नू रब कहण लगे, बीठल ओ ठाकुर कहण लगे कहिंदे धन्या जिहड़ा मेरा काम जी ला के करदा मैनू उहदे काम जी ला के करने पैंदे। सत श्री अकाल। ओनू जिहड़ा मेरे काम जी ला के करे मैनू उहदे काम, ते कहिंदे ठाकुर तेरा काम किहड़ा है, मेरे तो एडे काम ने, खेत बाहने ने, बैल जोतने ने, पहलियां वाणियां आ करना है, वह करना, तेरा काम कहड़ा। कहिंदे मेरा काम है नाम जपना, जेड़ा मेरा काम जी ला के करदा कहिंदे मैनू उहदे लई खड़ना पैंदा। हुण इधर तैयारी की होगी जी, जिहड़ियां बेड़ियां हत्थां नूं पाईआं, जिहड़ियां बेड़ियां पैरां नूं पाईआं, ध्यान नाल सुणिओ, गुरु ग्रंथ साहिब महाराज कह रहे कहिंदे पाओ बेड़ी हाथों ताल, जड़ी पाओ पैर दी ते हाथां दी जड़ी बेड़ी, पैरां दी बेड़ी नूं ते हाथां दी बेड़ी नूं खड़तालां बना लईआं। आखो सतनाम। हाथ च खड़तालां तां है नहीं, वह बेड़ियां दे नाल ही, पैरां दीआं बेड़ियां दे नाल ते हाथां दीआं बेड़ियां दे नाल ताल वजाउणी शुरू करती जी। हुण ताल वजाउंदिआं होइआं भजन शुरू करता, सिमरन शुरू करता। बाबा नामदेव जी कीर्तनीए सन जी, कीर्तन करिया करते सन, कीर्तन भगती सी इन्हां कोल। इह ताल वजा के जिहड़ा कीर्तनीआ होएगा वह ताल तो ही शुरू होएगा। पातशाह कहिंदे कहिंदे पाओ बेड़ी हाथों ताल, पाओ दी बेड़ी ते हत्थां दी बेड़ियां नूं छैणा बना लिया ते ताल शुरू करती। नामा गावै गुण गोपाल। आखो सतनाम। वो कहिंदे तू कर अपना काम, मैं करदा अपना काम, तू अपना काम कर, मैं अपना काम करदा। हुण बह गए कहिंदे ला मेरी गर्दन ला दे, ना मैं मरी होई गाऊ जवानी जे,
ਤੇ ਨਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕਹੇ ਤੇ ਅੱਲਾ ਬੋਲਣ। ਲਾ ਗਰਦਨ ਮੇਰੀ ਲਾ ਦੇ। ਹੁਣ ਬਹਿ ਗਏ ਆਰਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਬੈਠਲ ਬੈਠਲ ਬੈਠਲ। ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੂਲ ਮੰਤਰ, ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਗੁਰਮੰਤਰ ਸੀ, ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਨ। ਹੁਣ ਰੱਬ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਵੀ ਮੇਰੇ ਭਰੋਸੇ ਤੇ ਬਹਿ ਗਿਆ, ਅੱਜ ਨਾ ਬੋਲਿਆ ਤੇ ਗਰਦਨ ਲਾ ਦੇਣਗੇ ਇਹਦੀ, ਜੇ ਅੱਜ ਨਾ ਬੋਲਿਆ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਮ ਦੀ ਪਿੱਠ ਲੱਗ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਤੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਆਪਣੇ ਭਗਤ ਪਰ ਕੀ ਪ੍ਰਤਪਾਲ, ਆਪਣੇ ਭਗਤ ਪਰ ਕੀ ਪ੍ਰਤਪਾਲ, ਆਪਣੇ ਭਗਤਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰਤਪਾਲ ਕੀਤੀ, ਪ੍ਰਤਪਾਲਣਾ ਕੀਤੀ। ਗਰੁੜ ਚੜੇ ਆਏ ਗੋਪਾਲ, ਗਰੁੜ ਕਹਿੰਦੇ ਪਕਸ਼ੀ ਨੂੰ, ਇੱਕ ਪਕਸ਼ੀ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਰੱਬ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋ ਗਏ। ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ। ਜਦੋਂ ਰੱਬ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਏ ਸਾਰੇ ਹੈਰਾਨ, ਸਾਰੇ ਹੈਰਾਨ। ਹੁਣ ਸੁਣਿਓ, ਜਦੋਂ ਰੱਬ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਏ ਨਾ, ਹੁਣ ਆ ਕੇ ਬਹੁਤ ਵੀਰ ਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ ਉਹ ਰੱਬ, ਬਹੁਤ ਸਮਝ ਲਓ ਵੀਰ ਰਸ ਪੂਰਾ। ਅਤੇ ਨਾਮਦੇਵ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਨਾਮਦੇਵ ਮੇਰੇ ਬੱਚਿਆ ਤੇਰੇ 'ਤੇ ਅੱਤਿਆਚਾਰ ਕੀਤਾ, ਤੇਰੇ 'ਤੇ ਅੱਤਿਆਚਾਰ, ਤੂੰ ਕਹਿ ਸਹੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿ। ਜਿਵੇਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ 'ਚ ਦਾਸ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਭਗਤ ਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਕੌਣ ਖੜਾ ਹੈ। ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ। ਹੁਣ ਸਾਹਮਣੇ ਜਦੋਂ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਉਹ ਰੱਬ ਵੀਰ ਰਸ 'ਚ ਕਹਿੰਦੇ, ਗੁੱਸੇ 'ਚ ਆ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾਮਿਆ ਤੇਰੇ 'ਤੇ ਅੱਤਿਆਚਾਰ, ਤੂੰ ਕਹਿ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਹੁਕਮ ਕਰ ਦੇ ਮੈਨੂੰ, ਤੂੰ ਕਹਿ ਦੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ। ਕਹਿੰਦੇ ਕਹੇ ਤਾਂ ਧਰਨੀ, ਇਕੋਡੀ ਕਰੂੰ, ਕਹੇ ਤਾਂ ਧਰਨੀ, ਧਰਨੀ ਕਹਿੰਦੇ ਧਰਤੀ ਨੂੰ, ਟੇਢੀ ਕਰ ਦਿਆਂ, ਭੂਕੰਪ ਲਿਆ ਦਿਆਂ, ਮੈਂ ਧਰਤੀ ਹਿਲਾ ਕੇ ਰੱਖਦਿਆਂ, ਉਥਲ ਪੁਥਲ ਕਰਦਿਆਂ, ਤੂੰ ਕਹਿ ਦੇ ਬਸ ਕਰ ਦਿਓ। ਦੇਖ ਹੁਣੇ ਹੀ ਤੇਰੇ ਕਹੇ 'ਤੇ ਮੈਂ ਧਰਤੀ ਕੋਡੀ ਕਰ ਦਾਂਗਾ। ਰੱਬ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਬਾਣੀ ਜੀ, ਕਹੇ ਤਾਂ ਧਰਨੀ ਇਕੋਡੀ ਕਰੋ। ਨਾਮਦੇਵ ਨੇ ਹੱਥ ਜੋੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਮਹਾਰਾਜ, ਇਹ ਇੱਕ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਪਿੱਛੇ ਐਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਦੁੱਖ ਆਏਗਾ? ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ। ਫਿਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਅੱਛਾ ਕਹੇ ਤਾਂ ਲੈ ਕਰ ਉੱਪਰ ਧਰੋ। ਕਹਿੰਦੇ ਚੁੱਕ ਕੇ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਏਦਾਂ ਲਵਾਂ ਤੇ ਇਹ ਆਹ ਪਟੱਕੇ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ, ਪੂਰੀ ਪੁੱਠੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਜੇ ਕੋਡੀ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਪੂਰੀ ਪੁੱਠੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਆ ਵੀ। ਅੱਛਾ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਫਿਰ ਤੀਸਰਾ ਬਚਨ ਕੀਤਾ ਉਸ ਰੱਬ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਕਹੇ ਤਾਂ ਮੂਈ ਗਊ ਦਿਓ ਜਿਵਾਏ। ਜੇ ਧਰਤੀ ਪੁੱਠੀ ਨਹੀਂ, ਜੇ ਧਰਤੀ ਟੇਢੀ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਫਿਰ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦਾ? ਕਹੇ ਤਾਂ ਮੂਈ ਗਊ ਦਿਓ ਜਿਵਾਏ, ਇਹ ਜਿਵਾ ਦਿਆਂ। ਹੱਥ ਜੁੜ ਪਏ, ਹੱਥ ਜੁੜ ਪਏ। ਕਹਿੰਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਆਹ ਕਿਰਪਾ ਕਰਦੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਤੇ ਬਣ ਆਈ ਹੈ ਨਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਮਾਲਕਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦਾ ਬਛੜਾ ਵਿਰਲਾਪ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਦੇ ਲਈ, ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਦੇ ਲਈ ਵਿਰਲਾਪ ਕਰਦਾ। ਉਹ ਬਛੜੇ ਨੂੰ ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਤੂੰ ਇਹਦੀ ਮਾਂ ਜਵਾ ਦੇਗਾ ਨਾ, ਉਹ ਬਛੜੇ ਨੂੰ ਦੁੱਧ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ, ਸਹਾਰਾ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। ਭਗਤ ਦੀ ਸੋਚ ਵੇਖੋ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਤੇ ਬਣ ਆਈ, ਤੂੰ ਮੂਈ ਗਊ ਜਵਾ ਦੇਗਾ ਤੇ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਬਚ ਜਾਏਗੀ, ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਦੀ ਕੋਈ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੀ ਗਰਦਨ ਲਾਹ ਤੀ ਜਾਵੇ ਕੋਈ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ। ਕਹਿੰਦੇ ਪਰ ਰੱਬਾ ਗੱਲ ਇੰਨੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹਦਾ ਬਛੜਾ ਅਨਾਥ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਹਦਾ ਬਛੜੇ ਨੂੰ ਦੁੱਧ ਕੌਣ ਦੇਗਾ, ਇਹਦਾ ਬਛੜਾ ਕੌਣ ਪਾਲੇਗਾ, ਇਹਦੀ ਮਾਂ ਹੀ ਇੱਕ ਸਹਾਰਾ ਸੀ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਰੱਬਾ ਆਹ ਕਿਰਪਾ ਕਰਦੇ ਇਹਨੂੰ ਜਵਾ ਦੇ। ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ। ਕਹਿੰਦੇ ਨਾਮਾ ਪ੍ਰਣਵੈ ਸੇਲ ਮਸੇਲ, ਗਊ ਦੁਹਾਵੀ ਬਛਰਾ ਮੇਲ, ਗਊ ਦੁਹਾਈ ਬਛਰਾ ਮੇਲ। ਕਹਿੰਦੇ ਆਹ ਮੇਰੀ ਦੁਹਾਈ ਹੈ ਕਿ ਗਊ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦਾ ਬਛਰਾ ਮੇਲ ਦੇ, ਆਹ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਤੇਰੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ। ਇੱਕ ਇੱਕ ਅੱਖਰ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਆਂ ਦਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਜਵਾ ਦੇ ਕਿ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਬਚ ਜਾਏਗੀ, ਨਹੀਂ ਮਹਾਰਾਜ, ਗਊ
दोहाई बछरा मील। कहिंदे दूध है दूध जब मटकी भरी ले बादशाह के आगे तरी। हुण जदों गऊ जवाई ना जी, जदों गऊ जवाई बछरे नूं चुंगण लाता, हुण बछरा चुंगदा पिया। चुंगण तो बाद कहिंदे फिर मटकी भरी, ध्यान नाल सुणियो, कहिंदे दूध है दूध जब मटकी भरी, मटकी दुध दी भरी गई। नामदेव कहिंदे हुण मटकी भरो ए दुध दी, कहिंदे हुण दिओ बादशाह नूं। आखो सतनाम, बादशाह दा सिर नीवा होया। जय जयकार कराती, जय जयकार कराती नामदेव दी उस रब ने। आखो सतनाम, जय जयकार करा। और ये सारी गाथा कौन सुनते पे ने? भगत धन्ना जी। आखो सतनाम। फिर वह महापुरख कहण लगे, कहिंदे पता ही मोई होई गऊ तां जवाई है रब ने। कहिंदे द्योरा भी पुठा करता, द्योरा भी नामदेव वास्ते पुठा करता। ये साखी तुसीं सुनी होई है। वह सारा सुन सुन धन्ना जी हैरान होई जांदे। धन्ना जट जी हैरान, कहिंदे है रब इदा बोलिया, रब इदा बोलिया। कहिंदे इत्थे तक कि रब मजदूर बन के मिस्त्री बन के वह नामदेव की छपड़ी भी वाई। आखो सतनाम। पाड़ पड़ोसन पूछ लै नाम, कापे छान छवाई हो, तोपे दुगनी मजूरी देवो, मुको बेडी दे बताई हो, रीब आई बेडी देने ना जाई। बेडी कहिंदे मजदूर, कहिंदे मैनु मुको बेडी दे बताई हो। वह दस किहड़े मजदूर ने तेरी छन वाई एड्डी सोहनी, तोपे दुगनी मजूरी, तेरे नाल दुगनी मजूरी देंगी। मैं दस नामे आ, मैनु दस तेरा बेडी किहड़ा जिन्हें छपड़ी वाई। हुण यह सारा सुनते पे ने धन्ना जी, वह हैरान हो ही जाते पे। सिफतां सुनिया नामदेव जी दी, फिर सिफतां सुनिया रविदास जी दी। रविदास ढवंता ढोल नीत तिन त्यागी माया, प्रगट होवा साध संग हर दर्शन पाया। है जी, फिर रविदास जी की सारी गाथा सुनाई कि रविदास जी दे नाल किदां किदां विचरे। बाबा कबीर जी की सुनाई, तन्ना बुन्ना त्याग के प्रीत चरण कबीरा, नीच कुला जुलाहरो पयो गुणी गहीरा। आ पंक्तियां सास कबीर जी की वार्ता सुनाई कि किवें रब कबीर जी दे नाल बौड़े। फिर सुनाई सैन जी की गल, किवें सैन जी दे लई राजे दे कोल सैन का रूप धार के गए। आया राणे नूं रजाई, सैन रूप हर जाए कै हरी, सैन रूप हर जाए कै आया राणे नूं रजाई, राजे नूं रजाण वास्ते आया। ये धन्ना जी सुनी जा रहे हैं, हैं ते हैं करी जा रहे ने। कहिंदे धन्या जिहड़ा रब दा नाम जपदा है, रब नूं खड़ना पैंदा उहदे लई, खड़ना पैंदा रब नूं उहदे लई। धन्ना जी कहिंदे कहिंदे बस बहुत हो गया। तो महापुरख कहण लगे की होए? धन्ना जी खड़े हो गए, कहिंदे जे नामदेव जी नाम जप के उन्नू पा सकदे, जे कबीर जी नाम जप के उन्नू पा सकदे, रविदास जी उन्नू जप के उन्नू पा सकदे, और जे सैन जी उन्नू जप के उन्नू पा सकदे, कहिंदे फिर धन्ना भी उन्नू जप के ही पाएगा। आखो सतनाम। कहिंदे हुण धन्ना पत्थर चो नहीं, हुण धन्ना जप के उन्नू पाएगा। ए बिद सुन के जाटड़ो उठ भगती लग, उठ गए। कहिंदे बस हुण मेरा निशाना उहदी भगती है, हुण मेरा निशाना उहदा नाम है। ए बिद सुन के जाटड़ो उठ भगती, इन्ना नाम जपिया, इन्ना नाम जपिया, इन्ना नाम जपिया कि मिले प्रतख। इत्थे भी प्रतख बोलिया जी, मिले प्रतख गोसाइयां धन्ना। हुण जदों रब प्रतख होए ना, एक बारी पहले प्रतख होए सन जदों पत्थर पूजिया, हुण जदों प्रतख होए, हुण इन्ने प्रसन्न ने, इन्ने प्रसन्न। ते धन्ना जी कहण लगे, कहिंदे मालका हुण राजी है, हुण राजी है। घुट के सीने नाल ला लिया धन्ना जी नूं, कहिंदे धन्या तेरी भगती तों सदके। आखो सतनाम।
तू मेरा काम जी ला के कीता है, हुण मैनू तेरा काम जी ला के करना पैणा। आखो सतनाम। करमा वालियो, नाम एडी वड्डी शै है कि रब नू भी थले ला दे, रब तो भी उपर है रब का नाम, पर कोई रब करके रब का नाम जपे, रब वास्ते रब का नाम जपे, रब की बख्शिश लैण वास्ते वाहेगुरु जी की कृपा लैण वास्ते वाहेगुरु जी का नाम जपे। गुरु नानक कृपा करन, मेहर भरिया हाथ रखा।